أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله والصديقين والشهداء والصالحين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما آمنت بالله صدق الله العظيم. جزاک اللہ. مولانا اللہ پاک آپ کی توفیقات میں، آپ کے الہان میں مزید برکتیں عطا فرمائے. ناظرین محترم، کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، جو ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. آئیے ہم سب مل کر اللہ کے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں نذرانہ درود و سلام پیش کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. ناظرین محترم، نوائے رمضان کے آج کے ایپیسوڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. یہ پروگرام آر پی نیوز کے پلیٹ فارم سے اور اسٹیک گروپ آف کالجز ملتان کے تعاون سے آپ دیکھ رہے ہیں. ناظرین، رمضان مبارک جو اللہ تعالیٰ کا مہمان مہینہ ہے، اب ہم سے رخصت ہوا جا رہا ہے. ابھی کچھ دن پہلے کی ہی بات لگتی ہے کہ اس کی آمد پر خوشی کا اظہار تھا، اور یہ وقت بڑی تیزی سے ہم سے گزر گیا. اور اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ اس کی آخری گھڑیاں، آخری چند ایام موجود ہیں، اور ہم تو یہ بھی نہیں جانتے کہ اس ماہ مقدس میں، ہم تو یہ بھی نہیں جانتے کہ ہماری عبادات، ہمارے روزے شرف قبولیت پا سکے یا نہ پا سکے، اور ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ عبادات کا حق ادا کر سکے یا نہ کر سکے. البتہ ہم اپنے رب سے یہ ضرور منت کر سکتے ہیں، اس سے یہ گزارش کر سکتے ہیں کہ الہی، ہمارا کل اثاثہ تیری اور تیرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے لائے ہوئے دین کی محبت ہے. ہم نے اپنے آج کے اس پروگرام میں جس موضوع کا انتخاب کیا ہے، میرے نزدیک وہ تمام اعمال کی بنیاد اور روح ہے. صحیح کہا کسی شاعر نے، فرمایا محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، گر اسی میں ہو خامی تو ایمان نامکمل ہے. ناظرین محترم، میرا بہت جی چاہتا ہے کہ میں شاعری کر سکتا ہوتا، میں نعت پڑھ سکتا ہوتا. نعت پڑھ سکتا تو اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں پورے سوز اور ترنم کے ساتھ نعت پڑھتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت مجھے نہیں دی. اس کی حکمتوں کا تقاضا ہے، میں اس کی بے پناہ نعمتوں پر شکر گزار ہوں، لیکن یہاں میں ایک کمی محسوس کرتا ہوں کہ میں نعت نہیں پڑھ سکتا. پھر جب یہ احساس مجھ پر طاری ہوتا ہے،
तो मेरा जी चाहने लगता है कि मैं काश शायर होता, मैं अपने प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अकदस में नात लिखता। बल्कि मेरा जी तो ये भी चाहता है कि इलाही मुझसे एक नात लिखवा दे, मुझे ऐसे अल्फाज अता कर दे कि बस मैं एक दफ़ा एक ऐसी नात लिखूं और अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अपनी दिल की कैफियत और अपनी मोहब्बत का हदिया पेश करूँ। लेकिन अभी तक मैं ऐसा करने से भी आजिज हूँ, लेकिन फिर भी उम्मीद रखता हूँ कि इंशाल्लाह आप भी मेरे लिए दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला मुझे ज़रूर ये तौफीक अता फरमाएं कि मैं अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अकदस में उनकी नात कहूँ, अशार का नजराना पेश करूँ। नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले आज मैंने सोचा मारूफ कलम निगार हसन निसार की नात तहतुल लफ्ज़ में आपकी खिदमत में पेश करूँ। तो आप सब एक बार फिर हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अकदस में दुरूद पाक का नजराना पेश कर लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन नबी उम्मी व अला आलिही वसल्लम तस्लीमा। फरमाते हैं, तेरे होते जन्म लिया होता कोई मुझसा न दूसरा होता। सांस लेता तू और मैं जी उठता, काश मक्का की मैं फिजा होता। हिजरतों में पड़ाव होता मैं और तू कुछ देर को रुका होता। तेरे हुजरे के आस पास कहीं मैं कोई कच्चा रास्ता होता। और आगे कहते हैं, बीच ताइफ बवक्ते संग जनी तेरे लब पे सजी दुआ होता। किसी गजवे में जख्मी होकर मैं तेरे कदमों में जा गिरा होता। काश उहद में शरीक हो सकता और बाकी न फिर बचा होता। तेरी कमली का सूत क्यों ना हुआ तेरे शानों पे झूलता होता। चोब होता मैं तेरी चौखट की या तेरे हाथ का असा होता। तेरी पाकीज़ा जिंदगी का मैं कोई गुमनाम वाकिया होता। लफ्ज़ होता मैं किसी आयत का जो तेरे होंठ से अदा होता। मैं कोई जंगजू अरब होता और तेरे सामने झुका होता। मैं भी होता तेरा गुलाम कोई लाख कहता न मैं रिहा होता। सोचता हूं तब जन्म लिया होता जाने फिर क्या से क्या हुआ होता। चांद होता तेरे जमाने का फिर तेरे हुक्म से बटा होता। पानी होता उदास चश्मों का तेरे कदमों में बह गया होता। पौधा होता मैं जलते सहरा में और तेरे हाथ से लगा होता। तेरी सोहबत मुझे मिली होती मैं भी कितना खुशनुमा होता। मुझ पे पड़ती जो तेरी चश्मे करम आदमी क्या मैं मौजजा होता। टुकड़ा होता मैं एक बादल का और तेरे साथ घूमता होता। आसमां होता अहदे नबी का तुझको हैरत से देखता होता। खाक होता मैं तेरी गलियों की और तेरे पांव चूमता होता। पेड़ होता खजूर का मैं कोई जिसका फल तूने खा लिया होता। बच्चा होता गरीब बेवा का सर तेरी गोद में छुपा होता।
रास्ता होता तेरे गुजरने का, रास्ता होता तेरे गुजरने का, और तेरा रास्ता देखता होता। बुत ही होता मैं खाना काबा में, बुत ही होता मैं खाना काबा में, जो तेरे हाथ से फना होता। मुझको खालिक बनाता गार हसन, मुझको खालिक बनाता गार हसन, और मेरा नाम भी हीरा होता, और मेरा नाम भी हीरा होता। आज के इस प्रोग्राम के लिए जिस मौजू का इंतखाब किया है, मैं ये समझता हूँ और यकीनन आप मुझसे इत्तफाक करेंगे कि ये मौजू और ये अमल इसे तमाम आमाल की बुनियाद कहा जा सकता है, इसे तमाम आमाल की रूह करार दिया जा सकता है। क्यों? अगर हमारे दिलों में अपने प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब्बत न हो, उनकी ज़ात से दीवानगी और इश्क नहीं है, तो सारे के सारे आमाल बेकार हो जाते हैं। नाज़रीन मोहतरम, मैं मुख्तसर सा हवाला देते हुए कुरान हकीम के उस आयत का जो सूरह हुजरात में, इससे पहले भी मैं एक दो प्रोग्रामों में उसका तस्करा कर चुका हूँ कि अगर आप सूरह हुजरात की जानिब जाएं, अब मैं हाफिज़ कुरान नहीं हूँ इसलिए पूरी आयत मुझे इस पर ज़बानी याद नहीं है, उसका तर्जमा और मफहूम अर्ज़ करता हूँ जिसमें अल्लाह सुबहानहू व तआला फरमाते हैं, और ये वही आयत मुबारका है जो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़े अनवर पर आज भी तहरीर है। आप में से यकीनन जो लोग ये सआदत हासिल कर चुके हैं, और मैं मुतमन्नी हूँ कि जो नहीं जा सके और जो जा सके हैं, अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको अपने प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर अकदस की बार बार हाज़िरी नसीब फरमाए। तो आप देखेंगे और यकीनन शाहिद होंगे कि ये आयत मुबारका वहाँ पर तहरीर है, जिसका मतलब, जिसका मानी और मफहूम यह है, जिसका मानी और मफहूम यह है कि अपनी आवाज़ों को हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने पस्त रखें, कहीं ऐसा ना हो कि आपके आमाल ज़ाया हो जाएं। तो नाज़रीन मोहतरम, मैं पहले भी इससे इस तरह इसी ऐसे ही एक प्रोग्राम में अर्ज़ कर चुका हूँ कि देखें, एक तरफ हमारे आमाल हैं जो हमारी कमाई हैं, मेहनत है, मुशक्क़त है, नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, उम्र और हज हैं, इन तमाम के लिए हम अपना माल, अपना वक्त ख़र्च करते हैं, और दूसरी तरफ सिर्फ और सिर्फ अदब रसूल है, यानी अगर हमने आप नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अदब का हक अदा ना किया तो अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमा दिया और कुरान उतार दिया कि तुम्हारे सारे के सारे आमाल ज़ाया हैं। मेरी दुआ है अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची पक्की हकीकी महब्बत नसीब फरमाए। इसी मौजू पर हम आज के इस प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। हमने दावत गुफ्तगू दी है, नौजवान इस्लामी स्कॉलर हैं, मेरी मुराद है हज़रत अल्लामा तनवीर सईदी साहब। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ सर अपने आज के इस प्रोग्राम में। मौलाना साहब, मैं पिछले कई दिनों से, जब से रमज़ान मुबारक अपने इख्तिताम की जानिब है, आखिरी घड़ियाँ हैं, हर रोज़ ऐसा ही होता है, आप जैसे जो भी अहले इल्म अहले दानिश यहाँ तशरीफ़ लाते हैं, मौजू की तरफ जाने से पहले गैर इरादी और गैर इरादी ही कहेंगे, दानिस्ता नादानिस्ता मेरी ज़ुबान पर एक ही बात आ जाती है कि सबसे पहले तो आप ये बताएं कि रमज़ान मुबारक जो हमसे रुखसत हो रहा है, आप क्या कैफियत महसूस करते हैं अपनी इस मौके पर, क्या कैफियत होनी चाहिए हमारी? तो मैं अगर आपकी इजाज़त से एक जुमला अर्ज़ करूं, इसमें इजाफ़ा करूं, अपनी कैफियत महसूस आपसे बयान करूं, तो मैं तो गोया एक हैरान परेशान हूं, समझ नहीं आ रही कि बस अभी शुरू हुआ था रमज़ान और हमसे रुखसत हो गया और पता नहीं चला, ऐसे लग रहा है कि हम तो कुछ कर भी नहीं सके कोई, यानी हक़ अदा करना तो बहुत बड़ा लफ्ज़ हो जाता है, अभी तो शायद इसके इसका इस्तकबाल या इसके आने की खुशी भी पूरी तरह नहीं मनाई थी कि अब आखिरी चंद अयाम ये चंद घड़ियाँ हैं, आप क्या फरमाएंगे इस बारे में? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी रसूलल्लाह व अला आलिक व असहाबिका या सय्यदी हबीबल्लाह। सबसे पहले मैं आपका, आपकी टीम का बेहद मशकूर हूँ, जिन्होंने मुझे यहाँ
पैगाम इस्लाम पहुँचाने का मौका फराम किया। दुआगो हूँ अल्लाह ताला आपको, आपके इस इदारे को अल्लाह दिन दोगुनी रात चौगुनी अता फरमाए। सवाल आपने बिल्कुल सही फरमाया है, यकीनन हम माह मुकद्दस का सारा साल जो है ना इंतज़ार करते हैं कि रमज़ान मुबारक आने वाला है, रमज़ान मुबारक आने वाला है। वो मेहमान जिसका हम सारा साल इंतज़ार करते रहे, वो मेहमान आया और लम्हों में चला गया, अभी उसके आने की खुशी भी हम पूरी तरह से जो है ना उसको इंजॉय नहीं कर सके, उसके आने की खुशी जो थी वो भी हम पूरी तरह से हासिल नहीं कर सके और उसके जाने का गम भी आ गया। तो यकीनन दिल खुश भी है कि अल्लाह ने माह रमज़ान जैसी नेमत हमें अता फरमाई है। अल्लाह ने हमें एक यूं कहें कि अल्लाह पाक की रहमत के दरवाज़े तो हमा वक्त खुले हैं, तौबा के दरवाज़े भी हमा वक्त खुले हैं, लेकिन माह मुकद्दस के अंदर अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए खसूसी पैकेज रखा है। अब इस माह रमज़ान के आने की खुशी भी है, ये नहीं कह रहे कि हम गमजदा हैं, खुशी भी है, लेकिन खुशी से ज़्यादा माह मुकद्दस के जाने का गम भी है। फिक्र भी तो होनी चाहिए ना मौलाना, क्योंकि वो हदीस मुबारक जिसका मफहूम है जो मेंबर वाला वाकया है जी, कि फरमाया एक मेरे आका अलैहिस्सलाम ने जी फरमाया हलाक हुआ वो शख्स कि माह मुकद्दस पाया और उसकी बख्शिश ना हो सकी, ना हो सकी। तो हम सबको फिक्र की भी तो जरूरत है। बिल्कुल जी, देखें एक चीज इंसान को पता नहीं है ना, एक चीज का इल्म नहीं है तो उसमें इंसान गफलत कर जाए, बात समझ आती है। हमारे आका अलैहिस्सलाम ने आज से 1400 साल पहले बता दिया अपनी उम्मत को, आने वाले लोगों को, कयामत तक के लोगों को बता दिया कि अगर माह मुकद्दस का एहतराम ना कर सके, इसको राजी ना कर सके, तो तुम जैसा बड़ा कोई बदबख्त नहीं होगा। अच्छा, तो हमें ये जी हमें फिक्र करनी चाहिए, ये माह मुकद्दस का एहतराम करना चाहिए। और इन आखिरी लम्हात में तो और ज्यादा जरूरत है कि हम जो है वो अल्लाह ताला से जुड़ जाएं पूरी तरह से। ऐसे अच्छा, मेरा अगला सवाल यही है अपने आज के मौजू की मुनासिबत से, आप ये फरमाइएगा कि ये इबादत की बजाआवरी के लिए और रब की रज़ा की मंजिल के हुसूल के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो ताल्लुक है एक बंदा मोमिन का, मुसलमान का, और जो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की महब्बत है वो किस हद तक ज़रूरी है, और क्या मैं यानी खाकम बदन ही कहूँगा कि क्या वो ज़रूरी है भी कि नहीं, आप क्या इस पर थोड़ी सी रोशनी दें। जी ये बहुत अहम सवाल है। हम जिस माह मुकद्दस का जिक्र कर रहे हैं ना जी, नमाज का जिक्र कर रहे हैं, रोज़े का जिक्र कर रहे हैं, सदक़ात व खैरात का जिक्र करते हैं, हज व ज़कात का, उम्रे का जिक्र करते हैं, तो ये तमाम इबादतें जो हैं मेरे आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के साथ मुंसलिक हैं। जब तक आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत सीने में नहीं होगी, अब नमाजें भी पढ़ते रहें, अब हज भी करते रहें, खैरात व सदक़ात भी करते रहें, उम्रे भी करते रहें, जब तक मोहब्बत रसूल सीने के अंदर नहीं होगी, ना आपकी नमाज कबूल होगी, ना आपका हज कबूल होगा, ना आपका रोज़ा कबूल होगा, ना आपकी ज़कात कबूल होगी। तो मोहब्बत रसूल ज़रूरी है हर इबादत को अल्लाह की बारगाह में पेश करने के लिए। जज़ाकअल्लाह। अगर मोहब्बत रसूल नहीं है आपकी कोई इबादत कबूल नहीं हो सकती। मौलाना मैं ये चाहूँगा कि आप हमारे नाज़रीन के लिए सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन या असलाफ़ की कुछ वाक़ियात में से, बल्कि मेरे मुताले से तो कुछ ऐसे वाक़ियात भी गुजरे हैं कि इंसान तो इंसान, हत्ता के चलें जानवरों तक की बात कर लें, चलें उनमें भी रूह तो है, और बज़ाहिर जो चीज़ें हमें बेजान दिखती हैं बोलने से और एहसासात से आरी दिखती हैं, उन तक के वाक़ियात भी हैं हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत के। तो मैं चाहूँगा कि आप असहाब रसूल रिदवानुल्लाह अजमईन या हमारे असलाफ औलिया अल्लाह के वाक़ियात में से कुछ वाक़ियात जो है वो हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कर लें मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। जी यकीनन ऐसे वाक़ियात कौम को बताने चाहिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के हवाले से, क्योंकि हमारे ईमान का एक वो हिस्सा है, यूं कहें कि जिस तरह हमारा जिस्म जो है वो दिल पे डिपेंड करता है, दिल पे चलता है जी, तो हमारा ईमान जो है वो मोहब्बत रसूल पे है। मोहब्बत रसूल नहीं है तो ईमान भी कामिल नहीं है। तो आइए हम सहाबा कराम की जिंदगी देखें। वो मौलाना जफर अली खान का शेर है ना, अचानक से याद आ गया कि मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, बिल्कुल अगर इसी में हो खामी तो ईमान नामुकम्मल है। बिल्कुल
मैं ईमान सब कुछ नामुकम्मल है, सब कुछ नामुकम्मल, सब कुछ नामुकम्मल है। तो आइए हम आका अलैहि सलातु वस्सलाम के उन गुलामों की बात करते हैं, सहाबा कराम की बात करते हैं। हालांकि वो आका अलैहि सलातु वस्सलाम के दौर में थे, आका अलैहि सलातु वस्सलाम के साथ रहते थे, आका अलैहि सलातु वस्सलाम के साथ उठते बैठते थे, नमाजें पढ़ते थे, अच्छे अमल सारे आका अलैहि सलातु वस्सलाम के साथ करते थे। मैं एक मिसाल देता जाऊँ, बात समझ आए जाए शायद। हम जिस बंदे के साथ रहते हैं ना, हर लम्हा, हर वक्त, हर घड़ी मैं आपके साथ हूँ। जो बाहर से बंदा आएगा जिसके साथ मुलाकात नहीं है, उसकी बड़ी तड़प रहेगी, चाहत रहेगी कि यार वो कैसी बातें करता होगा, क्या करता होगा। एक मिसाल दे रहा हूँ कि हमारे पाकिस्तान के बल्कि आलम इस्लाम के बहुत बड़े स्कॉलर हैं हजरत अल्लामा साहिबजादा साकिब रज़ा मुस्तफ़ी साहब, ठीक है ना। अब जिन्होंने सुना है उनको वो कहते हैं जी कमाल है, जिन्होंने नहीं सुना वो कहते हैं यार हम बैठ के सुने तो सही, जुमले क्या देते हैं। तो आइए मैं इसी तरफ आता हूं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ सहाबा कराम रहते थे, रहने के बावजूद भी किसी के साथ रहना, सारे राज उसके पास होना, फिर उसकी निगाह में इज्जत बनाना, मोहब्बत बनाना बड़ा मुश्किल होता है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा कराम के साथ ही रहते थे, सहाबा कराम आका की गुलामी में रहते थे, लेकिन खुदा की इज्जत की कसम जो मोहब्बत सहाबा कराम ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से करके दिखाई है कयामत तक के लिए, लोगों को बताया है कि लोगों अगर कुछ हासिल करना चाहते हो, अगर कुछ लेना चाहते हो दुनिया और आखिरत में, तो वो मिलेगा मोहब्बत रसूल से, दर मुस्तफा से मिलेगा। सहाबा कराम की मोहब्बत का ये आलम था जिसे पाक में मिलता है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब वुजू फरमाते, अब देखिए अंदाजा कीजिए मोहब्बत का तकाजा क्या था सहाबा कराम, जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम वुजू फरमाते तो सहाबा कराम अपने हाथ मुबारक उस वुजू वाले पानी के नीचे कर लेते, वुजू वाले पानी के नीचे कर लेते। अब बेटा बाप के हाथ से लगा हुआ पानी नहीं पीता जी, आज तो ये आलम है कि बेटा बाप का जूठा नहीं पीता और बाप बेटे का जूठा इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन सहाबा कराम की मोहब्बत का तकाजा ये था कि जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम वुजू फरमाते, सहाबा कराम हाथ नीचे करके वो पानी अपने हाथों पे ले लेते। हाथों पे लेना भी समझ आता है, सिर्फ हाथों पे नहीं लेते, हाथों पे लेके फिर हाथ अपने हाथों पे मल के अपने चेहरे पे मस्क कर लिया करते, चेहरे पे मार लिया करते। बहुत शुक्रिया मौलाना, मुझे इजाजत दीजिए वक्त ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं इसी मौजू पे मजीद गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन मोहतरम हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। हम गुफ्तगू कर रहे हैं हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत। नाज़रीन मुहतरम, मैं प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले और मौलाना तनवीर सईदी साहब की जानिब एक बार फिर जाने से पहले मुझे एक छोटी सी बात याद आ गई, मैं चाहता हूँ कि उनकी इजाज़त से आपसे शेयर करूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़िया एक पढ़ा मैंने एक किताब में कि खिदमत में हाजिर हुए और फरमाने लगे कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप गवाह हो जाइए। अल्लाह ताला माफ़ करे कुछ अल्फाज की आगे पीछे मफहूम में हदीस अर्ज़ कर रहा हूँ कि आप गवाह हो जाइए। फरमाने लगे कि मुझे अपनी जान के बाद सबसे ज़्यादा मोहब्बत आपसे है, तो कुर्बान सब चीज़ जो है वो आपके लिए कुर्बान कर सकता हूँ, लेकिन मेरी अपनी जान से ज़्यादा जान जी, तो कुर्बान जाइए। हुजूर नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि वल्लज़ी नफ्सी बियदी, ए उमर कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, तुम उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक मैं तुम्हें अपनी जान से भी ज्यादा अजीज ना हो जाऊं। अल्लाह, तो फरमाने लगे ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आप गवाह हो जाइए, आप मुझे अब अपनी जान से भी ज्यादा महबूब हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह। तो अभी ब्रेक पर जाने से पहले जो आप फरमा रहे थे कि वुजू का पानी सहाबा इकराम हाथ पर ले लेते थे, मुझे याद आया कि उरवा बिन मसूद सकफ़ी, ये उरवा जो है आपको याद होगा, आपके इल्म में होगा, ये एक गजवे के मौके पर गलबन फतह मक्का से पहले कुफार के सफ़ीर की हैसियत से हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आए और
जब ये मुसलमानों की जमात में, मुसलमानों के लश्कर में आए और इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब सहाबा कराम की वाबस्तगी और वालेहाना और मोहब्बत देखी और यही वाकयात देखे कि आपका थूक तक जो है वो लुआब मुबारक भी जमा कर रहे हैं, यानी वो चीज़ जिससे हम किसी दूसरे फर्द का लुआब थूक तो दूर की बात है, इंसान को अपने थूक से कराहत होती है, ऐसा है, ठीक है। और सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अजमईन, आप नबी करीम अलैहि वसल्लम का लुआब जमा कर रहे हैं, अपने हाथों पे ले रहे हैं, आपके वजू का पानी ले रहे हैं, अपने चेहरे पे, अपने जिस्म पे मल रहे हैं, तो उन्होंने वापस जाके बोला कि भाई इस कौम को नहीं शिकस्त दे सकते, जिनकी वाबस्तगी, जिनकी दीवानगी का ये आलम है। और देखें, मैं आपकी बात के साथ देखें, अब लुआब जो है, थूक जो है, वो किसी को शिफा नहीं दे सकती। हाँ जी, देखें ना, अब किसी डॉक्टर ने यकीनन नहीं कहा होगा कि किसी को लुआब ले लें तो शिफा हो जाएगी, लेकिन खुदा की कसम मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, देखिए ये होता है ईमान और यकीन। सहाबा का ईमान था, यकीन था कि अल्लाह ने हमें मुस्तफ़ा के लुआब मुबारक से शिफा देनी है, तो वो लुआब मुबारक जो है वो उनके लिए शिफा बन जाती। तो ये उनकी मोहब्बत का तकाजा था, उनका यकीन था, उनका एतमाद था कि अल्लाह ताला ने हमारे नबी के लुआब दहन में भी शिफा रखी है। अच्छा मौलाना, हमने जब गुफ्तगू शुरू की तो मैंने अर्ज किया कि वाकयात असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और असलाफ के और फिर बहुत सारे जानवरों तक के ऐसे वाकयात हैं कि अल्लाह की उस मखलूक ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत, दीवानगी और आपकी ज़ियारत के लिए जो है वो तगोदौ की। तो मस्जिद नबी के हवाले से एक वाकया मिलता है, एक खजूर के दरख्त का, बल्कि पुराने कटे हुए तने का। तो मैं चाहूँगा कि अगर आप थोड़ा सा इस वाक्य पर भी रोशनी डाल दें हमारे नाज़रीन के शौक के लिए। जी, आपने बात कही कि जी तो चाह रहा है कि आप बोलते रहें और हम सुनते रहें, वाकयात ये देखें, ये हमारी खूबी नहीं है। दामन मुस्तफ़ा से जो लिपटा यगाना हो गया, जिसके हुजूर हो गए उसका जमाना हो गया। जो दामन मुस्तफ़ा से लिपट गया है, आका अलैहिस्सलाम की प्यारी प्यारी बातें, मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे प्यारे फरमूदात जो भी बयान करता जाएगा, मोमिन का दिल चाहता है कि हम सुनते ही जाएं। सुभान अल्लाह, ठीक है ना। आप फरमा रहे थे कि नबी करीम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत सिर्फ इंसान ही नहीं करते। आपकी बात की मैं तस्दीक करता हूँ, इत्तेफाक करता हूँ कि सिर्फ इंसान ही नबी करीम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत नहीं करते, पानी में बसने वाली मछलियां भी आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करती हैं, और दरख्त बेजान होता है वो भी आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत। अल्लाह अकबर, जो इंसान ना पहचान सका उसके हाथ में छुपी हुई कंकरियों ने बता दिया कि अल्लाह के बंदे, ये अल्लाह के बंदों की शान है, ये मकाम है उनका, कंकरियों ने बता दिया कि ये कौन सी हस्ती है। मकसद कहने का ये है, मफहूम बात का खुलासा ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अल्लाह ने सबसे पहले इन चीज़ों में, दिलों में डाली, फिर अल्लाह ने उनको मारे थे वजूद में लाया। सुभानअल्लाह। अब आप देख लें मस्जिद नबवी वाला वाक़या जो आप अभी इरशाद फरमा रहे थे कि एक खजूर का तना है, कटा हुआ है, अपने असल से अलग है। हम अपने जिस्म का कोई अज़ा, कोई हिस्सा काट दें तो वो नकारा हो जाता है, लेकिन जो मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जुड़ जाए, फिर उसको हजार बार भी काट दिया जाए, उसको मौत नहीं आती। इसकी और मिसाल भी मिलती है, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कब्रिस्तान से गुजर रहे थे, दो कब्रों पे अजाब हो रहा था। मेरे आका ने, मैं मुख्तसर कर रहा हूँ चूंकि वक्त नहीं है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खजूर की एक छड़ी मंगवाई, उसको दो टुकड़े किया। अब बताइए कि वो अपनी असल से पहले अलग हुई, खजूर से उसको अलग किया गया, फिर उसको तोड़ा गया, उसको भी दो टुकड़े कर दिया गया, ठीक है, एक को एक जगह, एक को एक जगह, दूसरी कब्र पे रख दिया गया। अब वो कब्र पे आई तो कब्र से अजाब होना खत्म हो गया, अल्लाह की रहमत बरसने लगी, क्षमा छम बरसने लगी। तो कहने का मकसद ये है कि वो अलग, असल से अलग हो गई, हक तो ये बनता था खत्म हो जाती, अपने असल से जुदा हो चुकी थी, लेकिन नहीं, मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम का जब यदुल्ला वाला हाथ लगा तो अल्लाह ने मौत के बाद उसे हयात अता फरमा दी। क्या बात। और सिर्फ उसको हयात नहीं दी, मरने के बाद उसको हयात भी दी, और आगे वाले, यानी जिस कब्र पे रखा गया उस कब्र के लिए भी बायस रहमत बना दिया।
तो ये खजूर का तना जो है ये आका अलैहि सलातो सलाम अपने सहाबा कराम को, अपने गुलामों को जब वाज़ो नसीहत फरमाते, पैगाम खुदाबंदी सुनाते, तो मेरे आका अलैहि सलातो सलाम उस खजूर के तने के साथ टेक लगा के बैठ जाते सहारा ले। वक्त गुजरता रहा, एक गुलाम आया, वो मिंबर बना के ले आया कि हमारे आका अलैहि सलातो सलाम मिंबर पे बैठेंगे, इज्जत पहले रब ने दी है, हम चाहते हैं कि आका अलैहि सलातो सलाम की और इज्जत हम करें, जितना भी इज्जत करें कम है, क्योंकि अल्लाह ने सबसे बड़ा मजमा भी बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, जरा बुलंदी हो जाएगी तो आसानी, जिस तरह जदीद वक्त होता गया जी। तो गुलाम साहब या रसूल एक मिंबर ले आया, जब मिंबर आ गया ना, मेरे आका अलैहि सलातो सलाम उस मिंबर पे बैठ के अल्लाह की वहदानियत का अलम बुलंद करने लगे, गुलामों को पैगाम खुदावंदी सुनाने लगे, कुरान की आयतें सुनाने लगे, इस्लाम का बताने लगे। तो आका अलैहि सलातो सलाम बैठे हैं, बाज़ नसीहत फरमा रहे हैं, तो मस्जिद नबवी से रोने की आवाज आई, जोरों कतार रोने से रोने की आवाज आई। सहाबा किराम फरमाते हैं हमने ऐसे सुना जैसे बच्चा अपनी माँ के सीने से लगकर सिसकियां ले लेकर रोता है, ऐसे रोने की आवाज आई। फरमाते हैं कि आका अलैहि सलातो वसलाम मस्जिद में तशरीफ ले गए, रोने की आवाज आती है, रोने वाला नजर नहीं आता, लेकिन अगर दरख्त आका अलैहि सलातो वसलाम से मोहब्बत करते हैं तो मेरे आका भी उनकी बोली जानते हैं, क्या बात, उनकी जुबानें समझते हैं। गुलाम कहते हैं हमें रोने वाला नजर नहीं आया, लेकिन करीम नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब अंदर कदम मुबारक रखा तो मेरे आका समझ गए कि रोने वाला कोई और नहीं है, खजूर का तना ही है जो रो रहा है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ ले गए, उसको अपने सीने से लगाया, फरमाया क्या चाहता है, जन्नत में जगह दे दूं। आका या रसूल्ला जन्नत नहीं चाहिए, पर मैं तुझे हजरे असवद के साथ लगा दूं, उसको लोग चूमते रहेंगे, तुझे भी चूमते रहेंगे। आका या रसूल्ला वो भी नहीं चाहिए, हमेशा के लिए जन्नत ही बना दूं। आका नहीं चाहिए, फरमाया फिर चाहता क्या है। आका या रसूल्ला चाहता ये हूँ कि जितना जिंदगी पहले आपके कदमों में गुजार आया, अब भी यही चाहता हूँ कि जितना भी है आपके कदमों के बोसे ही लेता रहूं, आपके कदमों के बोसे ही लेता रहूं। तो पता चलता है कि आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत सिर्फ इंसान नहीं करते, सिर्फ जानवर नहीं करते, सिर्फ परिंदे नहीं करते, तमाम मखलूकात। जज़ाकअल्लाह, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, हम गुफ्तगू कर रहे हैं हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के मौजू पर। यकीनन यही हमारा कुल असासा है, और जी तो चाहता है कि इस मौजू पर गुफ्तगू करते चले जाएँ, ना दिन का एहसास हो ना रात के गुजरने का पता चले, लेकिन मजबूर हैं वक्त की किल्लत के बाइस हमें इस वक्त जो है वो आपसे इजाज़त लेना होगी। नाज़रीन मोहतरम, आइए दुआ की कबूलियत के इन औकात में हम कारी साहब से गुजारिश करते हैं कि आइए हम सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हाजिर होते हैं इस इकरार के साथ कि इलाही हमारे पल्ले आमाल तो नहीं हैं, तेरे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत लेकर हाजिर हो गए हैं। आइए हम सब मिलकर अपनी झोलियाँ फैला कर और गर्दने झुका कर कारी साहब की मैयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत की जनाब में हाजिर होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व सहाबी सय्यिदिना व औलाद सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। या अल्लाह पाक, ये जो प्रोग्राम हुआ, आका अलैहिस्सलाम की तारीफ़ात की गई, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के बारे में, मौला तेरे मुकद्दस कलाम की तिलावत अपनी बारगाह में कबूल फरमा। आमीन। या अल्लाह, ये तेरा मेहमान महीना हमसे जुदा होने वाला है, या अल्लाह इसको हमें राज़ी करने की तौफीक अता फरमा। आमीन। या अल्लाह, इसके ज़रिए तेरी ज़ात को राज़ी करने की तौफीक अता। आमीन। या अल्लाह, जो कुताहियाँ हो गई, जो गलतियाँ हो गई, मौला अपने रहमत करीमी का सदका माफ़ फरमा। या अल्लाह, आका अलैहि सलातो सलाम की ज़ुल्फ़े अंबरी का सदका हमारी खताओं को दरगुदर फरमा। या अल्लाह, इस माह मुकद्दस का सदका आलम इस्लाम में जितने मुसलमान बीमार हैं तमाम को सेहत अता फरमा, जितने मुसलमान चल बसे उनकी बख्शिश फरमा। या अल्लाह, बिलखसूस उन माँ बाप के लिए दुआ करते हैं जिनको मौला बेटियाँ तूने अता फरमाई और उनको अपने फराइज अदा करने की ताकत अता फरमा। या अल्लाह, बेटियों के मुकद्दर अच्छे बना। या अल्लाह, बुरे लोगों से महफूज फरमा। या अल्लाह, हमें इस्लाम का दामन मजबूती से पकड़ने की तौफीक अता फरमा। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पक्का सच्चा गुलाम बना, हमारी जिंदगी इस्लाम पर, हमारा खात्मा ईमान पर फरमा। आमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबी अजमईन बिरहमतिक।